और यही सबसे बड़ा मसला है। देखिए, हमारा मैदा तो एक किले की तरह है जो उस तेजाब को बर्दाश्त करने के लिए बना है, लेकिन हमारा गला वो बिल्कुल गैर महफूज है। उसके पास इस कीमियाई हमले से बचने के लिए कोई शील्ड नहीं होती। तो जब इस बेचारे गैर महफूज गले पर मुसलसल तेजाब का हमला होता है, तो वो अपना दिफा कैसे करता है? उसका जो रद्द अमल होता है, वही वो तमाम अलामात हैं जिनकी बात हमने शुरू में की थी।